अरे इसको ऐसे कहाँ ले जा रहा है? अरे यार भाई के थोड़ी खांसी हो रही, दवाई दिलाने चल रहे हैं, थोड़ा सा खांसी हाथ हो? लगवा दियो चल भाई चल। भाई, लेकिन थोड़ा ध्यान से पकड़ियो, इसकी खांसी तगड़ी है। क्यों? भाई थोड़ा ध्यान से बैठाइयो, खांसी देख ली ना तूने इसकी। भाई ये तो बड़ी खतरनाक हो रही है। ओए बैठ, ओए तू जल्दी बैठ, डॉक्टर के पास चल ना, जल्दी चल। यार ये तो खतरनाक ही है। हाँ